नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको जानकारी दूंगा एक ऐसा होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन जिसको आप यूज करेंगे तो कितना भी पुराना खांसी का समस्या हो और किसी भी तरह का खांसी हो, सूखा खांसी हो, म्यूकस वाला खांसी हो, या फिर जो है अभी तुरंत खांसी हुआ हो, 2-4 दिन पहले खांसी हुआ हो, या सालों पुराना खांसी हो, या कुकुर खांसी हो, आपका किसी भी तरह का खांसी का समस्या होगा, ये हमारे द्वारा बनाया हुआ जो इस होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन को यदि आप यूज करेंगे तो आपका कितना भी पुराना खांसी का समस्या हो, ये बहुत ही आसानी से ठीक हो जाएगा। तो मैं डॉक्टर शेखर, हमारे चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, देखा जाए तो आखिर खांसी होता क्यों है? खांसी होने का मुख्य कारण आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक यानी श्वसन तंत्र में आपका यदि इंफेक्शन या इंफ्लेमेशन हो जाए तो खांसी का समस्या होता है। कभी कभी तो ऐसा देखा जाता है कि बहुत पुराना जब हो जाता है तो जैसे एलर्जी ब्रोंकाइटिस हो गया या ब्रोंकाइटिस हो गया, जटिल समस्या है। ब्रोंकाइटिस हो चाहे एलर्जी ब्रोंकाइटिस हो, ये बहुत जटिल समस्या है। इस सिचुएशन में आप कोई भी कफ सिरप लेंगे आसानी से नहीं सुनता है। ब्रोंकाइटिस के समस्या में जो है आपका कोई भी कफ जल्दी नहीं सुनता है और ये सालों साल तक चला जाता है, 2 साल 4 साल पुराना खांसी हो जाता है। तो ये सभी तरह का खांसी जो है आपको ये मेरे द्वारा बनाया हुआ जो कॉम्बिनेशन है, यदि आप इसको यूज करेंगे तो बहुत आसानी से ठीक हो जाएगा। इस कॉम्बिनेशन में यूज होने वाला होम्योपैथिक मेडिसिन की जानकारी देता हूं। इसमें फर्स्ट मेडिसिन है कुरकुमा लौंगा। कुरकुमा लौंगा को आम भाषा में हल्दी बोला जाता है। हल्दी जो होता है हम लोग के बॉडी में एंटीबायोटिक का काम करता है, एंटीबैक्टीरियल एंटी फंगल होता है और किसी भी तरह का इन्फ्लामेशन हो उसको बहुत ही आसानी से ठीक करता है। दूसरी मेडिसिन है ओसिमम सेंक। ओसिमम सेंक को आम भाषा में तुलसी कहा जाता है। तुलसी जो है एंटी फंगल और एंटीबैक्टीरियल है और ये खांसी में बहुत अच्छा काम करता है। ऐसे भी जो है घरेलू नुस्खा में भी जो है आपको तुलसी का यूज किया जाता है खांसी में। को तीसरी मेडिसिन है जिंजीबर। जिंजीबर को आम भाषा में अदरक बोला जाता है। बॉडी में गर्मी बनाए रहता है, यानी चेस्ट को गर्म रखता है ये, और ये आपको म्यूकस को निकालने में बहुत ज्यादा सहायक होता है। इसके बाद चौथी मेडिसिन है इचिनेसिया मदर टीचर। इचिनेसिया मदर टीचर का उपयोग जो है होम्योपैथी में एज ए इम्यूनिटी बूस्टर किया जाता है। एंटीबैक्टीरियल एंटी फंगल भी है और सूजन को ठीक करता है, यानी इन्फ्लामेशन जो होता है, इन्फ्लामेशन को बहुत आसानी से जो है इचिनेसिया मदर टीचर ठीक करता है। लास्ट मेडिसिन है जस्टिसिया मदर टीचर। जस्टिसिया मदर टीचर का उपयोग होम्योपैथी में जो है आपको खांसी के लिए किया जाता है। ये खांसी का बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। इस कफ कॉम्बिनेशन में 5 मेडिसिन मिला हुआ है। ओसिमम सेंक मदर टीचर, जिंजीबर मदर टीचर, कुरकुमा लौंगा मदर टीचर, इचिनेसिया मदर टीचर और जस्टिसिया मदर टीचर। ये 5 दवा को या तो WSI का ले लेंगे या SBL का ले लेंगे। जिस आप दुकान से मेडिसिन लेंगे उसी दुकान से आप 100 ml का खाली कांच का जार ले लेंगे और ये 5 मेडिसिन आप 20-20 ml जो है, यानी बराबर मात्रा में जो है इस 100 ml के जार में डाल लेंगे। 20-20 ml यानी 20-5 100 ml, 100 ml हो गया। इसको अच्छे से मिला लेंगे। इस मेडिसिन को लेने का तरीका है सुसुम पानी में, आधा कप सुसुम पानी में 20 बूंद सुबह, 20 बूंद दोपहर, 20 बूंद शाम और 20 बूंद रात को ले लेंगे। खाना खाने से आधा घंटा पहले या खाना खाने के 1 घंटा बाद। यदि छोटे बच्चे को देना होगा, 5 से 10 साल का बच्चा है, उसको जो है 10-10 बूंद 3 टाइम देंगे, सुबह दोपहर शाम। और जो नवजात शिशु है, यानी जो बच्चा जो है 5 साल अंडर 5 है, उसको 5-5 बूंद जो है सुबह दोपहर शाम रात 4 टाइम दे देंगे। कितना भी पुराना ये खांसी का आपका समस्या होगा उसको ये कॉम्बिनेशन बहुत ही आसानी से ठीक कर देगा।
इस कॉम्बिनेशन का कोई साइड इफेक्ट नहीं है और इसको आप बना के रख लेंगे तो सालों साल तक ये जल्दी खराब भी नहीं होगा। और ये 100 ml का कॉम्बिनेशन जो है आपको 1 साल तक आराम से यूज करेंगे। क्योंकि यदि आपको 2-4 दिन का खांसी होगा तो 2 से 3 दिन लेने पर ये जो है आसानी से ठीक हो जाता है। यदि आपका बरसों पुराना खांसी है तो आपको खूब लेना होगा तो 2 से 3 महीना में ठीक हो जाता है। दोस्तों ये मेरा कफ कॉम्बिनेशन को जो है आप खुद से बनाइए। तो ये यदि मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और यदि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि ऐसा ही नॉलेजेबल मैं आप लोग के लिए वीडियो लाते रहता हूं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।